हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल बेबी केयर में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि अगर आपके बेबी को सर्दी जुकाम हो जाए तो आप क्या करें और क्या घरेलू उपाय अपनाएं जिससे कि आपके बेबी का सर्दी जुकाम जल्दी से ठीक हो जाए। क्योंकि सर्दी जुकाम नाक, गले और सांस से जुड़े एक वायरल संक्रमण है जो आपके बेबी के स्वास्थ्य को बुरी तरह से प्रभावित कर सकता है। वहीं बंद और बहती नाक जुकाम के मुख्य संकेत है। सर्दी जुकाम के प्रति बच्चे अति संवेदनशील होते हैं क्योंकि वो अक्सर अन्य लोगों के आसपास ज़्यादा होते हैं। बच्चे 2 वर्ष के होने तक पहले साल में 8-10 बार सर्दी का शिकार हो सकते हैं। बेबी केयर के इस वीडियो में हम आपको बच्चों में सर्दी जुकाम, इसके कारण और इससे निजात पाने के सरल उपाय बताएंगे। इस जानकारी से आप अपने बच्चों को सर्दी से बचा सकते हैं। हालांकि सर्दी जुकाम कोई गंभीर समस्या नहीं है, लेकिन बच्चों के स्वास्थ्य पर इसका गलत प्रभाव पड़ सकता है। सबसे पहले तो यह जान लें कि आम सर्दी जुकाम का कोई तत्काल इलाज नहीं है। यह आमतौर पर अपने आप ही ठीक हो जाता है। सर्दी जुकाम से निजात पाने के लिए कई घरेलू उपाय मौजूद हैं, लेकिन जब बात बेबी की आती है तो इन सभी उपायों को सटीक नहीं माना जा सकता। फिर भी कुछ चुनिंदा घरेलू नुस्खे बता रहे हैं जिन्हें प्रयोग में लाकर आप अपने नन्हे मुन्ने के सर्दी जुकाम को कुछ हद तक ठीक कर सकते हैं। जैसे कि शहद को सर्दी खांसी के दौरान आप 1 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे को रात में सोते समय 1 से 1.5 चम्मच शहद का सेवन करा सकते हैं। गुनगुने पानी से सर्दी जुकाम के दौरान आप बच्चों को गुनगुने पानी से नहा सकते हैं। गुनगुने पानी के गर्माहट से बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा। तेल मालिश को सर्दी जुकाम से राहत देने के लिए आप उसे रोज सरसों के तेल से उसकी मालिश करें। सर्दी जुकाम के दौरान बच्चों को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। बीच बीच में बच्चों को गुनगुने पानी पिलाते रहें। सर्दी जुकाम में आप अपने बच्चे को हल्दी का दूध भी पिला सकते हैं। इसके लिए आप आधे कप दूध में चुटकी भर हल्दी, तुलसी की कुछ पत्तियां, थोड़ी सी मिश्री डालकर 5 मिनट तक गर्म करें और छान लें। अब दूध में थोड़ी सी अदरक कूटकर डालें और 1 मिनट तक गर्म करें। दूध को छानकर बच्चे को पिला दें। यह वायरस और बैक्टीरिया से लड़ने का काम भी करती है। बेबी को उन व्यक्तियों से दूर रखें जो सर्दी जुकाम से प्रेरित हो। जैसा कि हमने पहले बताया कि जुकाम संक्रामक रोग है और यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाती है। सुनिश्चित करें कि आपके बच्चे को सभी टीके लगे हों। हालांकि वो टीके सर्दी से बचाव नहीं करते, लेकिन कुछ जटिलताओं को रोकने में मदद जरूर करेंगे। बच्चों में सर्दी जुकाम बार बार आना सामान्य है क्योंकि बाल अवस्था में बच्चों को प्रतिरक्षण प्रणाली कमजोर होती है, इसलिए किसी भी संक्रमण के चपेट में जल्दी आ जाते हैं। बता दें कि बच्चे 100 से ज़्यादा कोल्ड वायरस से घिरे होते हैं और 2 वर्ष के होने तक उन्हें साल भर में 8-10 बार सर्दी खांसी जुकाम हो सकते हैं। बेबी केयर का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक शेयर ज़रूर कर दें। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें।